बोरवेल स्टार्टर यानी कि सबमर्सिबल कंट्रोल पैनल। जी हाँ दोस्तों, आपने सही वीडियो पे क्लिक किया है। अगर आपका भी बोरवेल के स्टार्टर की वायरिंग जल जाती है और आप दोबारा से न्यू वायरिंग करना चाहते हो तो इस वीडियो को जो पूरा लास्ट तक देखते रहिए। और साथ ही आपको जानकारी के लिए बता दूं, 5 HP से लेकर 3 HP तक के मोटर के कंट्रोल पैनल का वायरिंग आप इस वीडियो को देख के बहुत ही आसानी से कर सकते हो। और ये जो है सिंगल फेस पे वर्क करता है, ना कि 3 फेस पे। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। इसमें लगा हुआ है कॉन्टैक्टर, इसमें जो है MCB यूज़ नहीं होती है। और यहाँ पे जो वायरिंग हमारा वो जल चुका है, आप देख सकते हो। तो इस पुरानी वाली वायरिंग को हमें बाहर निकाल देना है, इसकी जगह हमें न्यू वायरिंग करना है। और जो हमारा कनेक्टर है, यहाँ पे चीनी का जो कनेक्टर है कनेक्शन करने के लिए, ये भी जल चुका है। तो यहाँ पे जो है मैंने न्यू कनेक्टर जो है बाय कर रखा है, तो हम ये भी इसमें जो है चेंज कर देंगे। अगर आपका भी कनेक्टर जो है वो जल जाता है तो आप ये अभी जो है इसे चेंज करिए। और स्टार्टर की वायरिंग करने के लिए आपको लेना हुआ है यहाँ पे वायर। तो ये जो वायर है 2.5 स्क्वायर mm का वायर है। और आपको जो दूसरे वाला वायर लेना है, इसकी जो साइज़ है वो है 1.0 स्क्वायर mm। तो आपको ये 2 वायर ले लेनी है 5-5 फीट। आप देखिए यहाँ पे जो हमारे नट्स लगे हुए हैं, जंग खाए हुए हैं, तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। मैंने सभी से चेक किया हुआ है, कनेक्टिंग पट्टियाँ इसके जो है वो सब ठीक है। आप देखिए हमारा जो रिले है, इसके सामने यहाँ पे जो स्क्रूज लगे हुए हैं, ये यहाँ पे चारों भी स्क्रूज, तो इसके रिले के सामने यहाँ पे आपके नंबर आ जाएंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है 94, यहाँ पे लिखा हुआ है 93, और इसके बाद ये 95, और ये लास्ट में है 96। तो इसलिए बता रहा हूँ मैं, ताकि हमें जो वायरिंग करने में थोड़ी आसानी होंगी, तब मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे हमारे जो रनिंग कैपेसिटर है ये डबल 36 की है। और जो सबसे नीचे वाला जो स्टार्टिंग कैपेसिटर है, ये हमारा 120-150 का है, जो कि स्टार्टिंग कैपेसिटर यानी मोटर को स्टार्ट करने के लिए काम में आता है। जो ऊपर के दो है वो मोटर को रन करने के लिए काम में आते हैं। और चलिए, तो हम जो इसका वायरिंग है, पहले वायरिंग को बाहर निकाल देते हैं और फिर इसके अंदर हम जो है न्यू वायरिंग डालेंगे। तो सबसे पहले हमें वायरिंग बाहर निकालना होगा। तो यहाँ पे हम जो ले लेते हैं पहले कटर, और कटर की मदद से जितने भी इसके वायर्स है वो हम पूरे कट कर लेते हैं, पूरी वायरिंग जो है बाहर निकाल देते हैं। दोस्तों, तो जो स्टार्टर का वायरिंग है मैंने पूरा बाहर निकाल दिया। और लास्ट में हमारा कनेक्टर बाकी है चीनी का, तो इसे भी हम बाहर निकाल देते हैं। ये भी लेफ्ट साइड से इसका पॉइंट जल चुका था, इसलिए जो है मुझे इसमें न्यू कनेक्टर डालना पड़ रहा है। तो ये मैंने जो है ऑलरेडी पहले से बाय कर रखा है। अब देखिए, इसके अंदर जो हमारा पुराना वायरिंग के अंदर क्लिप लगे रहते हैं, तो इस क्लिप को हमें दोबारा से यूज़ में लेना है। ये क्लिप जो है हमारा एम्पियर मीटर जो आता है, ये एम्पियर मीटर के पीछे लगे रहते हैं। तो चलिए इसे जो है मैं बाहर निकाल देता हूँ। देखिए, इसे बाहर निकाल के मैंने अच्छी तरीके से साफ़ कर लिया। आपको यहाँ पे एक 2.5 mm का वायर लेना है और एक क्लिप यहाँ पे आपको इसके फिक्स करना होगा। और जो दूसरे वाला क्लिप है, इस पर हमें एक 2.5 mm का वायर और एक 10 mm का वायर लेना होगा, और इसे भी जो है यहाँ पे कनेक्ट करना है। तो चलिए हम इसे वायर को कनेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम जो है एक सिंगल 2.5 mm का वायर ले लेते हैं और इसको क्लिप के अंदर फिक्स करते हैं। तो इसको अच्छी तरीके से आप जो है प्लेयर ले लीजिए और अच्छी तरीके से फिक्स करिए, ताकि इसमें जो है लूज कॉन्टैक्ट का कोई प्रॉब्लम ना हो। अगर आपको लूज कॉन्टैक्ट का प्रॉब्लम आएगा तो ये चरचर करके जो है डबल से जल जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से इसे जो है फिक्स कर दीजिए। हमारा जो है पहले वाला क्लिप रेडी हो गया। अब देखिए, हमारा जो दूसरे वाला क्लिप है, इसके अंदर एक 2.5 mm का वायर और एक 10 mm का वायर आपको लेनी है, और इसको भी जो है अच्छी तरीके से फिक्स करना है। अब देखिए, हम इसके जो पॉइंट्स है यानी कि जो साइड के जो क्लिप है उसे जो है मोड़ दीजिए आप। और ये देखिए, हमारा ये दूसरे वाला क्लिप भी रेडी हो गया। अब चलिए जी, इस क्लिप को हम फिट करेंगे वायरिंग के साथ। अब उससे पहले हमें यहाँ पे लगाना होगा कनेक्टर। तो हमारा जो न्यू वाला कनेक्टर है चीनी का, मैं चलिए इसके अंदर स्टार्टर में बिठा देता हूँ। तो इसके पीछे से देखिए इसके बोल्ट आते हैं, तो उस बोल्ट को आप पहले डाल दीजिए। दोनों साइड के आप जो है होल मैच करके इसमें जो बोल्ट है वो पहले नीचे से लगा दीजिए। इसके ऊपर हमें लगाना होगा हमारे जो नट है, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे एक पहले वाला नट लगा देते हैं, इसके बाद में हम दूसरे वाला नट लगा के इसे जो मैंने फिक्स कर दिया पूरा। आप देखिए, हमारे जो हमने जो क्लिप बनाए थे, तो उसमें जो सिंगल 2.5 वाला क्लिप है उसे लेना है पहले, उस वाले वायर को, और इसका जो मुँह है उससे पहले हमें जो छील देना है। अब जो है इसे थोड़ा सा मोड़ देना है, जो हमारा वायर है उसका पीछे जहाँ से हमने छिला है, इसे मोड़ के हमारा जो कनेक्टर प्लेट है, तो उसका जो लेफ्ट साइड वाला आप जो पॉइंट देख रहे हैं, यानी कि ये वाला, यानी कि ये फेस पॉइंट है, आपको इसका जो नट है वो लूज करना है, और उसमें आपको ये 2.5 वायर डाल के जो है स्क्रू ड्राइवर की मदद से टाइट कर देना है। अब देखिए, हमारा जो दूसरे वाला साइड बचता है क्लिप का, यहाँ से जो वायर निकल के आ रहा है हमारा ये क्लिप वाला वायर, तो इसे हमें जो है एम्पियर मीटर में लगाना होता है। तो ये हमारा जी कि ये एम्पियर मीटर है, और एम्पियर मीटर के आपको 2 पॉइंट मिल जाते हैं। तो मैं यहाँ पे किसी भी पॉइंट पे आप लगा सकते हो, क्योंकि ये सीरीज में रहता है। तो मैं यहाँ पे राइट वाले पॉइंट पे लगाता हूँ, और इसके ऊपर आता है इसका स्क्रू। तो चलिए, इसका ये नट आता है, इसका स्क्रू बोल रहा हूँ मैं भी। तो देखिए, इसका आपको जो है नट लगा दीजिए और इसे जो है
8 नंबर के पानी से जो है इसे टाइट कर दीजिए। आप ज़्यादा टाइट नहीं करना है, नॉर्मली आप जो है इसे टाइट करिए ताकि थोड़ा जो है वो लूज़ ना रहे। अब देखिए हमें लेना होगा यहाँ पे इसके बाद लेना होगा हमें जो दूसरे वाला हमारा वायर है, यानी कि ये वाला जिसमें एक 10 mm का वायर है और एक 2.5 mm का वायर है। और इसके ऊपर भी हमें जो है नट लगा देना है और नट को जो है अच्छे से टाइट कर देना है 8 नंबर के पानी से। यहाँ तक हमारा जो है ये फेस वायरिंग हो जाता है एम्पेयर मीटर का, ठीक है। अब देखिए जी हमें दोबारा से आना होगा। ये देखिए हमारा जो वायर है ये पूरा निकल गया बाहर। अब चलिए अब इस हमें आती है दोबारा से रिले के ऊपर। जो हमारा ये रिले है, इस रिले के पास में कैपेसिटर लगे रहते हैं। तो ये कैपेसिटर के जो ऊपर वाला रनिंग कैपेसिटर है सफ़ेद वाले, तो इसके जो रनिंग कैपेसिटर के ऊपर वाले कैपेसिटर का एक वायर लेना है और नीचे वाले कैपेसिटर का एक वायर लेना है जो कि रनिंग वाली कैपेसिटर है जो व्हाइट कलर के, और इसको एक में पेच मार देना है। और जो हमारा येलो वाला वायर था, ये वाले जो एम्पेयर मीटर में बचा हुआ था हमारा 2.5 mm का, तो उसको जो है यहाँ पे आपको ज्वाइन कर देना है तीनों को एक में मिला के इस तरह से। तो इसको जो एक में मच कर लीजिए आप। आप देखिए जो हमारा रिले है, तो रिले का जो राइट साइड वाला जो पॉइंट है ये वाला, तो इस पॉइंट पे हमें जो है इस वायर को लगाना है, यानी कि नट को जो है लूज़ कर रही है आप और इसमें डाल के जो है नट को टाइट कर दीजिए। अब देखिए जी उसी नट में से एक वायर को आपको कनेक्ट करना है एक और उसे लेके जाना है हमारा जो रिले है, तो रिले के इस वाले पॉइंट पे देखिए, तो इस वाले पॉइंट के सामने आपको कोड मिल जाएगा यहाँ पे 94। तो इस 9 वाले 4 पॉइंट पे आपको जो है 94 वाले पॉइंट पे आपको यहाँ पे कनेक्ट कर देना है। अब देखिए उसके जो लेफ्ट साइड वाला पॉइंट है, यानी कि जहाँ पे हमारा थोड़ा सा ब्लू वायर लगा हुआ है, यहाँ पे 93 वाला जो पॉइंट है ये इसके सामने लिखा रहता है 93। यहाँ पे आपको एक छोटी सी ब्लू वायर कनेक्ट करनी है और इस ब्लू वायर को हमारा जो कनेक्टर है, तो कनेक्टर के जो राइट साइड वाला जो पॉइंट है ये वाला सबसे लास्ट वाला राइट वाला स्टार्ट वाला सॉरी, तो यहाँ पे आपको ये नट को टाइट कर देना है, ठीक है। अब देख कीजिए हमारा यहाँ पे एक वायर कनेक्ट करनी है 93 वाले पॉइंट पे रेड वाली, और इसे लेके जाना है हमारा जो 94 यानी कि 95 वाला जो पॉइंट है, अभी हमें इसके सामने वाली नट पे से जो है टाइट कर देना है, ठीक है। अभी नट को जो है थोड़ा सा लूज रखना है क्योंकि हमें एक और वायर यहाँ पे जोड़नी है। तो यहाँ पे आप ले लीजिए 10 mm का वायर और यहाँ पे आप जो नट को लूज कर रखा है ना हमने, तो वहाँ पे आपको ये वायर को लगा देनी है। आप देखिए हमें यहाँ पे लेना होगा एक स्क्रू ड्राइवर, यानी कि आप टेस्टर भी ले लीजिए वो भी चलेगा, और टेस्टर की मदद से इसका जो नट है आप वो टाइट कर दीजिए। तो चलिए यहाँ पे जो है नट इसका जो है वो टाइट कर देता हूँ। तो चलिए हमारा यहाँ तक के काम वो पूरा कंप्लीट हो जाता है। अब देखिए हमारा जो ये वायर निकलता है, तो इस वायर को आपको कहाँ तक काटना है, देखिए जो हमारा ये जो वायर है इतना आपको काट लेना है, यानी कि ये जो इंडिकेटर है इंडिकेटर तक आना चाहिए। और इसको एक और वायर आपको कनेक्ट करनी है, यानी कि डबल वायर कनेक्ट कर देनी है यहाँ पे। अब देखिए हमारा जो ये इंडिकेटर है, इंडिकेटर के इस वाले पॉइंट पे भी 2 पॉइंट मिल जाएंगे, तो इस वाले पॉइंट पे हमको लगाना होगा। तो यहाँ पे एक पहले न्यूट्रल वायर लगी भी थी, तो इस पहले हम इसे निकाल देते हैं, लास्ट में इसे जोड़ेंगे। चलिए इसे जो है मैंने बाहर निकाल दिया। अब इंडिकेटर के इस वाले पॉइंट पे हम देखिए दोनों में से किसी भी पॉइंट पे आप लगा सकते हो। यहाँ पे हमको जो है वाली वायर को कनेक्ट कर देनी है। अब इसके अंदर से थोड़ा सा टुकड़ा आप जो है काट लीजिए 5-6 इंच का 10 mm का जो वायर है, देखिए मैंने यहाँ पे इसे कट कर लिया। अब इसे भी जो थोड़ा सा छील देते हैं हम, और इसे लेके जाना है हमारा जो पैनल का पुश बटन है, यानी कि ये पुश बटन है। देखिए मैं आपको पलटा के बता देता हूँ, यहाँ पे जो स्टार्ट बटन यानी कि पुश बटन है, तो इस पुश बटन पे आपको यहाँ पे लगाना होगा। तो इसका जो नट है थोड़ा सा हम जो इसे ढीला कर लेते हैं और दोबारा से इस नट को जो हम टाइट कर लेते हैं, ठीक है। अब देखिए जी हमारा तो यहाँ तक के वायरिंग वो पूरा कंप्लीट होता है। अब हमें दोबारा से आना होगा, ये जो वायर दिख रहा है हमारा जो एम्पेयर मीटर में से हमारा छोटा सा वायर बचा है ना, ये फेस वाला वायर, तो इसे जो हमें छीलना होगा। आप देखिए इस वायर को थोड़ा सा पेच कर लेते हैं हम, और इस वायर को हमें लगाना होगा छोटे से पुश बटन पे। तो ये पुश बटन का काम होता है वोल्ट चेक करने के लिए। जब भी हम इसे दबाते हैं तो मीटर में हमें जो है वोल्ट शो होता है कितना आ रहा है। आप देखिए जी इस वायर को हमें इस बटन पे लगाना है। इसके 2 पॉइंट मिलते हैं, आप दोनों में से किसी भी पॉइंट पे लगाते हैं, तो मैं इस वाले पॉइंट पे लगा देता हूँ नीचे वाले। और इसके जो ऊपर वाला पॉइंट है आपको एक और वायर पे वायर कनेक्ट करना है, तो ऑलरेडी यहाँ पे कनेक्ट थी वायर, और इसे लेके जाना है हमारा वोल्ट मीटर। जो हमारा वोल्ट मीटर है इसके दोनों में से आप किसी भी एक पॉइंट पे कनेक्ट करते हो, तो यहाँ पे भी आप कनेक्ट कर दीजिए दोनों में से किसी पे भी, ठीक है। इतना होने के बाद में हमें दोबारा से आना है कैपेसिटर के ऊपर। कैपेसिटर के जो हमारे वायर है, तो जो सबसे नीचे वाला ये वाला है ये स्टार्टिंग कैपेसिटर है, और ऊपर के जो है ये दोनों रनिंग कैपेसिटर है। तो जो हमारा ऊपर वाला कैपेसिटर है उसकी एक वायर लेनी है, और नीचे वाले कैपेसिटर की रनिंग वाले कैपेसिटर की एक वायर लेनी है, और जो स्टार्टिंग कैपेसिटर है उसकी एक वायर लेनी है। तीनों को एक में मिला देना है इस तरह से, और इसको तीनों को एक में मर्ज करने के बाद में हमें लेके जाना है रिले पे। तो जो रिले का बीच वाला पॉइंट है आपको यहाँ पे से जो है नट को जो है लूज करके बीच वाले पॉइंट पे आपको डाल देना है इस तरह से। और आप जो है स्क्रू ड्राइवर ले लीजिए और इसकी मदद से जो है थोड़ा सा उसे नट को टाइट कर दीजिए। आप देखिए जी हमें दोबारा से आना होगा रिले के ऊपर। जो हमारा रिले का जो 96 नंबर वाला पॉइंट है, यानी कि ये लेफ़्ट साइड में जो पॉइंट देख रहे हो आप,
देखिए मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे 96 वाला ये वाला भी खाली है। तो हमें यहाँ पे एक लेना होगा छोटी सी 10 की वायर, देखिए इस तरह की वायर, और इसका जो नट है वो थोड़ा सा लूज़ कर लेते हैं हम, और इस नट के अंदर जो हम ये वायर को डाल के जो है थोड़ा सा नट को टाइट कर देते हैं। यहाँ पे वायर जॉइंट होने के बाद में इस वायर को हमें कनेक्ट करना होता है जो हमारा कॉन्टेक्टर के नीचे मैग्नेटिक कॉइल लगा रहता है, इसके मैग्नेटिक कॉइल के इस वाले पॉइंट पे आपको जो है यहाँ पे वायर कनेक्ट करनी है। तो चलिए मैं यहाँ पे वायर डाल देता हूँ और चलिए हम इसको नट को टाइट करते हैं। तो ये लगा दी मैंने यहाँ पे वायर को। अब चलिए हमारे स्क्रू ड्राइवर की मदद से, इसका जो टेस्टर की मदद से नट को जो है टाइट कर देते हैं। अब देखिए जी, इतना कंप्लीट होने के बाद में हमारा जो फेस वायरिंग है पूरा वो कंप्लीट हो जाता है, लेकिन हमारा भी एक वायर बचा है यहाँ पे कैपेसिटर का। तो इस कैपेसिटर यानी कि स्टार्टिंग कैपेसिटर का जो वायर है, इस वायर को भी हम कनेक्ट कर देते हैं जी। तो ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा वायर था, ये से हम छिल देते हैं, न्यू कर लेते हैं यहाँ पे, और इसको मोड़ देते हैं जो हमने छिलाया वायर को, और इसे लेके जाना है हमारा जो पुश बटन है यानी कि जो ग्रीन वाला, जिससे हमारा मोटर यानी कि पैनल स्टार्ट होता है, कंट्रोल पैनल। और इसका जो एक पॉइंट है आपको यहाँ पे लाके कनेक्ट कर देना है, और यहाँ पे एक स्क्रू ड्राइवर या टेस्टर की मदद से इसे जो है टाइट कर दीजिए। तो ये जो हमारा फेस वायरिंग है पूरा कंप्लीट हो गया। अब इसके अंदर हम करेंगे न्यूट्रल वायरिंग। तो हमें यहाँ पे लेना होगा एक 2.5 mm की वायर और एक 10 mm की वायर, और दोनों को एक में मर्ज कर लीजिए आप, और इसको थोड़ा सा बीच में से मोड़ दीजिए। आप देखिए हमारा जो कनेक्टर प्लेट है, तो हमने जो फेस वायर लगाया था लेफ्ट साइड से दूसरे नंबर पे आपको इस वाले पॉइंट पे नट को यानी कि ढीला करना है, थोड़ा स्क्रू को ढीला करना है और इसको जो है टाइट कर देना है उसमें। आप देखिए इसके अंदर जो वायर है आप वो 12 इंच काट लीजिए इस तरह से, एक ब्लैक वाला 10 का, और एक 2.5 mm का वो भी आप जो है 12 इंच इस तरह से काट लीजिए। अब देखिए जी, हमारा जो ये न्यूट्रल वायर है यानी कि येलो वाला अभी हमने जो जोड़ा है, इसका जो सामने का मुंह है हम थोड़ा पहले छिल देते हैं, इसका कोटिंग जो है पहले बाहर निकाल देते हैं, और इसको हमें एक वायर कनेक्ट करना होगा 10 mm का, और इसको एक में पेच मार के जो है मच कर देते हैं बीच में। अब देखिए अब इसको जो हमें लेके जाना होगा, हमारा जो रिले है, रिले का जो लेफ्ट साइड वाला पॉइंट है ये वाला, इसका जो आप नट को लूज़ करिए थोड़ा सा, और यहाँ पे आपको लाके से जो है नट को टाइट कर देना है। तो स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम इसे जो है टाइट कर लेते हैं, और यहाँ पे नट टाइट करने के बाद में हमें जो अभी छोटा सा वायर जो कनेक्ट किया है 10 mm का ये वाला, इस वाले वायर को हमें पहले नीचे से निकाल देना है बाहर, जिसे हम जो है एक साइड कर लेते हैं ना, तो इसके ऊपर वायरों के ऊपर आएगा ये। देखिए जो है मैंने नीचे से निकाल दिया। अब इसे लेके आना है हमें रिले के पीछे से घुमाते हुए, जो हमारा कॉन्टेक्टर है, कॉन्टेक्टर के नीचे मैग्नेटिक कॉइल लगा रहता है ये वाला, तो इस मैग्नेटिक कॉइल का जो एक पॉइंट बचा है इस वाले पॉइंट पे आपको यहाँ पे कनेक्ट करनी है। तो यहाँ पे चलिए हम इसे जो है कनेक्ट कर देते हैं। फिर से हमें जो है टेस्टर लेना होगा और इसके नट को जो है टाइट कर देना है। अब देखिए जी हमारा यहाँ तक कि फिक्स हो गया। हमें दोबारा से आना है कनेक्टर की तरफ, जो हमारा चीनी वाला कनेक्टर है, यहाँ पे हमारा जो एक यहाँ पे हमारा जो ब्लैक वाला वायर है अभी भी बचा हुआ है। तो इस ब्लैक वाले वायर को, न्यूट्रल वायर को हमें यहाँ पे कोटिंग को छील देते हैं, और इस वाले ब्लैक वाले वायर को लेके जाना है हमारा जो वोल्ट मीटर है, इस वोल्ट मीटर का भी एक पॉइंट बचा है, तो इस वाले पॉइंट पे हमें कनेक्ट करना होगा। तो यहाँ पे जो आप रेड वायर देख रहे हो, इस रेड वायर में हमें जो है कनेक्ट कर देना है। आप चाहे तो सीधा इसे डायरेक्ट वहाँ पे भी कनेक्ट कर सकते हो क्लिप के अंदर, लेकिन यहाँ पे अभी इसका वायर जुड़ा हुआ है, तो चलिए मैं यहाँ पे जो है टेपिंग कर लेता हूँ इसकी। अब देखिए हमारा जो एक छोटा सा वायर बचा है ब्लैक वाला, इस ब्लैक वाले वायर को यानी कि ये न्यूट्रल वायर है, तो इसे हमें जो कनेक्ट करने होंगे हमारा जो इंडिकेटर है, इंडिकेटर के एक जो पॉइंट बचा हुआ है इंडिकेटर के न्यूट्रल वाले पॉइंट पे हमें जो इसे कनेक्ट कर देंगे। तो उसका जो नट है वो आप लूज़ करिए थोड़ा सा, और वहाँ पे आप डाल के इसे जो है नट को टाइट कर दीजिए टेस्टर की मदद से। तो दोस्तों ये तो प्रैक्टिकल वीडियो, अगर आप डायग्राम वीडियो देखना चाहते हैं डिटेल में, एनिमेशन डायग्राम वीडियो मैंने बना रखा है ऑलरेडी, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में मिल जाएगा। अब यहाँ पे 3 वायर कनेक्ट करने होते हैं, तो यहाँ पे हमें करना होगा रेड, येलो और यहाँ पे ब्लू, यानी कि कॉमन, स्टार्टिंग और रनिंग। तो यहाँ पे अब 2.5 mm का वायर यूज़ करिए। तो यहाँ पे मैं देखिए मैंने 3 टुकड़े बना रखा है इस तरह से। तो ये जो वायर है हमारा ब्लू वाला यानी कि कॉमन वाली वायर है, इस पर मैंने टेप लगा रखा है। यहाँ पे येलो वायर है तो ब्लू की, और ये जो वायर है हमारा ये येलो वाला वायर है यानी कि स्टार्टिंग वाला वायर है, और ये जो हमारा रेड वाला वायर है यानी कि ये रनिंग वाला वायर है। तो यहाँ पे मैंने रेड टेप इस पर लगा रखा है। आप चाहे तो यहाँ पे रेड वायर यूज़ कर सकते हो और ब्लू की जगह ब्लू वायर यूज़ कर सकते हो। अब देखिए हम सबसे पहले यहाँ पे रेड वायर कनेक्ट करते हैं। तो जो हमारा कॉन्टेक्टर है, ये कॉन्टेक्टर का जो राइट साइड में जो दूसरे नंबर का पॉइंट है, इस वाले पॉइंट पे आपको यहाँ पे वायर को
कनेक्ट करनी, तो उसका जो नट है आप थोड़ा सा लूज़ कर दीजिए और वहाँ पे आप जो है नट को दोबारा से वायर डालने के बाद में टाइट कर दीजिए। अब देखिए जो हमारा दूसरा जो सिरा बचा है, इस सिरे को हमें लेके जाना है हमारा जो कनेक्टर है चीनी का, तो जो राइट साइड में जो पॉइंट है ये वाला, इस वाले पॉइंट पे आपको जो है कनेक्ट करना है और इसका जो स्क्रू है वो टाइट कर देना है। देखिए जो हमारा जो रेड वाला वायर है वो कनेक्ट हो गया। फिर हमें लेना होगा येलो वाला वायर, जो कि स्टार्टिंग वाला वायर रहता है, तो जो उसका बीच वाला पॉइंट है कनेक्टर का, यानी कि राइट साइड से तीसरे नंबर का, देखिए इस वाले पॉइंट पे आपको जो थोड़ा सा नट को लूज़ करना है, वहाँ पे आपको टाइट कर देना है। और इसका जो दूसरा सिरा बचा है, तो हमने जब ये रेड वायर कनेक्ट किया है कनेक्टर में, तो उसके लेफ्ट साइड के अंदर जो पॉइंट बचा है, यानी कि राइट साइड से दूसरे नंबर का पॉइंट, यहाँ पे आपको डाल के नट को टाइट कर देना है। अब देखिए लास्ट में हमारा बचा है एक वायर, जो कि है ब्लू वाला, यानी कि कॉमन वायर। तो इसका जो अभी एक पॉइंट बचा है, सीधा सीधा आप यहाँ पे लगा दीजिए इसे, और इसका जो थोड़ा सा नट टाइट करके इसे लूज़ करिए और अच्छे से जो इसे फिक्स कर दीजिए। देखिए नट टाइट करने के बाद में इसका जो दूसरा सिरा है, अभी यहाँ पे एक ही पॉइंट बचता है, ये वाला राइट साइड से तीसरा नंबर का, तो यहाँ पे आप जो थोड़ा सा नट को लूज़ करिए और यहाँ पे आपको वायर लगा के टाइट कर देना है। तो देखिए इसका जो दोस्तों वायरिंग है वो पूरा कंप्लीट हो जाता है। ये प्रैक्टिकल वीडियो, अगर डायग्राम वीडियो देखना है तो उसका भी लिंक आपको मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे फेस, न्यूट्रल, ब्लू, येलो, आर यानी कि रेड, RYB बोलते हैं इसको। तो देखिए यहाँ पे देख सकते हो रेड, येलो, ब्लू, न्यूट्रल और ये फेस, तो इस तरह से इसका वायरिंग होता है। अब देखिए इसका जो वायरिंग आपको इधर उधर दिख रहा होगा ना, तो चलिए इसको हम ठीक करते हैं। तो आप चाहे यहाँ पे तो टाई का भी यूज़ कर सकते हो, जो प्लास्टिक की टाई आती है, लेकिन मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, अभी तो टाई मेरे पास अवेलेबल नहीं है यहाँ पे, तो इसे जो है मैं टेप से पूरा कवर कर लेता हूँ। तो देख सकते हो टेप से कवर करने के बाद में कुछ इस तरह से हमारा वायरिंग जो है वो दिखता है। अब चलिए इसे जो है बारी हमारी टेस्ट करने की, तो यहाँ पे जो है मैं इसे कस्टमर के वहाँ लेके जाता हूँ और इसे जो है फिट कर देता हूँ और फिर हम जो है इसे ऑन करके देखते हैं। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे मैंने फिट कर दिया और इसका वायरिंग देख सकते हो, जो हमारी मोटर की वायर है, रेड की जगह रेड, येलो की जगह येलो और ब्लू की जगह ब्लू लगाया और न्यूट्रल फेस की जगह न्यूट्रल फेस लगाया है। अब चलिए जी हम इसका पैनल को पहले लॉक कर देते हैं, यानी कि इसका जो क्या ढक्कन है वो लगा देते हैं। अब देखिए यहाँ से मैं इसका जो है वोल्टेज चेक कर लेता हूँ कितना आ रहा है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे 200 के ऊपर है, मतलब यानी 200 आ रहा है, सही है, ठीक है। चलिए यहाँ से पैनल को हमने स्टार्ट किया, मोटर स्टार्टर को। अब चलिए हमारा जो देख सकते हो पानी यहाँ पे आ रहा है और इसका प्रेशर भी आप देख सकते हो कितना ज़्यादा है। इसी तरह आपको वायरिंग करना, अगर आपको डायग्राम वीडियो चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।